चेंजिंग वेदर में आप सबसे पहले देखते हैं कि सबको खांसी और ज़ुकाम की शिकायत हुई है और आप इस सबसे परेशान हो जाते हैं और आप बार बार दवाइयाँ भी नहीं खाना चाहते। तो चेंजिंग वेदर में हमारी सलाह है कि सबसे पहले तो आप ठंडी चीज़ें, ठंडे कोल्ड सैलेड, कोल्ड वाटर, इन सबको अवॉइड करिए और अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए विटामिन सी जिस जिस फल और सब्जियों में ज़्यादा है आप वो सब लीजिए। इसके अलावा अगर आप वेजिटेबल ब्रॉथ, वेजिटेबल सूप्स बनाते हैं, उसमें आप थोड़ा सा अदरक डाल देते हैं तो आपका गला भी ठीक रहेगा और आप कफ और कोल्ड से भी बचे रहेंगे।